जाती है और हमारे अस्सलाम वालेकुम इब्रार रहमान अपनी नगरी चैनल तो अज असा अल-फलाह सोसाइटी एक सारा NGO है उसने असा लिखने असा अल-फलाह सैलाब ज़दगान वास्ते चंदा इकट्ठा कर रहे हैं तो उन्होंने जी इंशाल्लाह पहुँचा तो सारे अस बकाया वीडियो बनाई तो दसने जी सर अस अज कि मिशन वास्ते लिखने जनाब अस जो सैलाब ज़दगान लोग उन्होंने वास्ते चंदा इकट्ठा करी रहे हैं उन्होंने जनाब अस राशन तकसीम और जरा कुछ मदद कर सकने असानी जनाब एहतियात वगैरह जितना भी हो सके करो बिल्कुल जनाब जितनी मदद असानी कर सकने हो बहुत शुक्रगुजार हो सके तो असानी मदद कर सो तो जनाब बिल्कुल ज़रूर मदद करनी है असानी बस इस पर मैं इख्तिताम कर सकता ये सारे नाल दोस्त मौजूद हैं इन्हें भी डब्बा चाहिए मैं भी चाहिए तो जुले हैं जना लोगों को जी नाज़रीन तो साढ़े नाल एक और साढ़े टीचर ही मौजूद हैं ये भी साढ़े इस कम्मे च बड़ी जड़ी तो हिस्सा घेरी रहे हैं तो साढ़े नारे तो बकाया जना की वीडियो बनाई तो दसा अस अल-फलाह सोसाइटी एक साढ़ा NGO है एक साढ़ा ट्रस्ट है उसने विसादत अस जना अज इस कम्मे वास्ते लिखने सैलाब ज़दगान ही जना मदद करने वास्ते थैंक यू सर सिलेंडर की दुकान पर मौजूद है कॉलोनी में किया जा ठीक है थैंक यू एक लिखने एक मिशन वास्ते सैलाब ज़दगान तरफों ठीक है अच्छा काम है जी बड़ा अच्छा काम है और मैं लोगों की अपील करना कि इन लोगों की मदद करो हिस्सा डालो ताकि सलामत मुतासरीन वास्ते ये अपना जो बजट है उन्होंने तक पहुँचा थैंक यू थैंक यू बड़ा मुश्किल काम है ये भी लेकिन उसन पीछा करना पैना है वो भी साढ़े भैन भरा जिन्होंने वास्ते अस करी रहे हैं कोई इस मिशन वास्ते लिख रहे हैं अल्लाह पाक अस कामयाब करें अल्लाह पाक देने वाले ने रोज़ी बरकत पाए थैंक यू पकौड़ियां समोसियां की दुकान मशहूर इतना अंदर जुड़े हैं अस्सलाम वालेकुम ठीक हो सर जी मेहरबानी सर जी नाज़रीन तो अस नसवारी वाली दुकान है मशहूर क्या नाम दुकान हाँ मलक नसवार पर आया तो इतों जरा ना माशाल्लाह चंदा दिंदा मेहरबानी सर शुक्रिया थैंक यू खानकार सैलाब ज़दगान की माली मदद करें शुक्रिया हज़रात बड़ा मुश्किल काम है ये जरूरी ऐलान समाअत फरमाएं कुछ वास्ता करना तमाम हज़रात से अपील की जाती है अल्लाह पाक कि सैलाब ज़दगान की मदद की जाए अल-फलाह सोसाइटी ईसर पिनकलान चकसवारी की गाड़ी यहाँ खड़ी है नुमाइंदे आपके पास आ रहे हैं तमाम हज़रात दिल खोलकर सैलाब ज़दगान की माली मदद करें यहाँ खड़ी है और हमारे नुमाइंदे आपके पास आ रहे हैं तमाम हज़रात दिल खोलकर माशरों को जुड़ने पूछने मदद करें शुक्रिया ओ सर जी ये बड़ा मुश्किल कोई काम है कुछ वास्ते जगह ने कुछ करना दो गल्लां भी आखने ने 100 सुनियां पैनियां जी 100 सुनियां पैनियां लेकिन ये भी अस भैन भरावां वास्ते जना जितना कोई सके इंशाल्लाह अस जरूर करना असानी कोशिश है अल्लाह ने रज़ा वास्ते करी ते अल्लाह ताला काम कबूल करे जरा देसी उन्होंने शुक्रिया जरा ना देसी उसने मेहरबानी उन्होंने की अल्लाह पाक देने नहीं है हिम्मत है तो सारे तो बकाया वीडियो बनाने
तौफीक है असां फिर भी जरा अस्सलाम वालेकुम जी थैंक यू जी। बड़ी मशहूर है कॉलोनी पता ही इतना मच्छी शच्छी जो साल बनाने होने उत्थें आए हैं थैंक यू जी। कॉलोनी चुंगी को जी कॉलोनी चुंगी वाले तकने तावन कर रहे नहीं अल फलाह सोसाइटी नाल। अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन तो ये बड़ा मुश्किल जहा कम है गराई करना भी लेकिन इंशाल्लाह अस मदद करसा जितनी हो सकी असा भरावां नहीं तो कुछ लोग तावन कर रहे हैं कुछ नहीं करने लेकिन चलो लगे हैं इस कोशिश में। थैंक यू चंदा पाना भाई और जी चंदा नहीं दे रहे इधर तक ही कुछ आए अल सोसाइटी चो आए हैं और सेज ठीक रह गए चलो दुआ करी सकते हो अपने भैन भरावां वास्ते जेह्ड़े मुश्किलात भी चलते हैं फरमाएं। तमाम हजरात से अपील की जाती है कि सैलाब ज़दगान की साढ़े भरा ना तो रेहड़ी लाई लेकिन फिर भी जना अल्लाह पाक इन्ना जना ना ये सदका कबूल करे शुक्रिया थैंक यू सर थैंक यू। आपसे अपील की जाती है। अच्छा जी एक और चीज़ है जेह्ड़े अमीरां नालों जेह्ड़े मिडल तबका लोग ना ये खास करता इन्होंने अल्लाह पाक सुन कबूल करा जी ये ढाबा इन्हें रखे चाहना तो कोई इन्हें भी जाना साड़ी हेल्प की है शुक्रिया। इस वक्त अस मौजूद हाँ जी कनेली कनेली इंशाल्लाह जना लोग ताउन करने तकने हाँ केड़ा साढ़े नाल हेल्प करना मैं असां अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह नी राह वास्ते लिखड़े हैं और सैलाब ज़दगान ने मदद करने वास्ते लिखड़े हैं साढ़े नारे इत्थै जेह्ड़े छोटे तबके दे लोग न ओह् माशाअल्लाह साढ़ी हेल्प करने न ते जेह्ड़े बड़े बड़े बिजनेसमैन न ओह् जवाब भी देने थैंक यू जी। कि सैलाब ज़दगान की मदद की जाए। अल्फलाह सोसाइटी ईसर पिनकलान चकसवारी की गाड़ी यहाँ साढ़े संगियां की लगी प्यास थकी गए न पानी तो नहीं पीता ने थोड़ा रेस्ट किया ने जनाब पानी प्यास तो लगनी है ना तो को इकदा बंदे को कितना मुश्किल है बंदे यकीन नहीं कर रहे बड़ा मुश्किल है कढ़ाना कुछ जना पैसे बंदे यकीन नहीं कर रहे कि असा सच्ची वो कम भलाई कम कर ही रहे नहीं क्योंकि बाकी जो कुछ लोग हैं वो गलत तरीके से जनाब पैसे इस तरह कटाएंगे ना लेकिन अपने इस्तेमाल वास्ते जे वो असल जना ना हूँ थिएटर इस तरह ना शुरू हो गया ना भाई अमदाद के नाम पर जना ना लोग टीमां उठी करती हैं अपना अपने जना जेबां भरने वास्ते तो लेकिन अल्लाह ना करम है असा जरा एक ट्रस्ट ना अदारा है रजिस्टर अदारा है असा उसनी मदद नाल जरा ना लोगों की मदद करसा इंशाल्लाह कामयाब ही होसा। तकरीबन साढ़े नाल मौजूद हैं सारियां जरा ना साढ़े वर्कर हैं जेह्ड़े बुजुर्ग हजरात भी हैं टीचर हजरात भी हैं उलमा हजरात भी हैं ये सारे साढ़े नाल जेह्ड़ा ना असां अज हेल्प करी रहे हैं जी। वालेकुम सलाम सर जी। हमारे नुमाइंदे आपके पास सर जी लपड़ो ना ये माड़ा बैग प्यादल सारा प्यादल मार्च किया जी जना ना जी दोस्तों असां इस वक्त क्या ना इस पुल कनेली पुला कोलों
ते असां लिकड़े में इस मिशन वास्ते भाई असां जेह्ड़े साढ़े भ्राऽ न भैनां जेह्ड़ियां बेकार होई गेइयां न या जेह्ड़े उजड़े न उन्हां वास्ते असां कोई उन्हां वास्ते कुछ करी सकां, इस मकसद वास्ते असां लिकड़े हैं अज। अल-फलाह सोसाइटी इसर नहीं कदारा है तकरीबन 22-24 साल तो और इस कम्मे च बड़ी चढ़ी दा जेह्ड़ा हिस्सा खिंच रहा था। असां भी जी ये है जी इस्लाम गाना बाज़ार, इस्लाम गाने बाज़ार में असां मौजूद हाँ, साड़ी टीम वर्क करी रही है।